अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं जी। होप करता हूँ सारे ठीक होंगे। आफ्टर लॉन्ग टाइम आज चौथा पाँचवा दिन के बाद मौसम कुछ ऐसा हुआ था कि मैंने कहा एक व्लॉग शूट कर लेते हैं। अभी जी सर्दियों की पहली बारिश और बादलों ने डेरे डाल लिए हैं हर तरफ अंधेरे ही अंधेरे है और बादल काले बादल छा गए हैं जी। एंड इस तरफ देखें, बारिश भी हुई है, ये चेक करें। यहाँ बारिश हो रही है और मरी में इस टाइम स्नोफॉल हो रही है। किस किस को मरी में जाना है जी? हमने तो जाना है मरी घूमने, पहली बर्फ़ देखने ज़रूर जाएंगे। और मौसम ने जो है ना ब्यूटी को और बढ़ा दिया है। चेक करें ज़रा, हर तरफ नेचुरल्स, मतलब धूल मट्टी बहुत ज़्यादा हो गई थी ना, तो लोग काफ़ी सारे बीमार भी होने लगे थे स्मोकिंग की वजह से, पोल्यूशन की वजह से। ये चेक करें, क्या ब्यूटी है भाई मौसम की। बारिश हुई है बट इतनी नहीं हुई, थोड़ी सी तेज़ बारिश होगी तो हर चीज़ बिल्कुल क्लियर नज़र आएगी, लेकिन फिर भी ट्रीज़ वगैरह चमक गए हैं सही। ये देखें, रूफ टॉप से आपको आधा इस्लामाबाद दिखा दिया मैंने, सिर्फ मनाल नहीं दिखा सकता। बाकी मैंने आपको एक्सकवेशन भी स्टार्ट की हुई थी, न्यू एक्सकवेशन, लेकिन ये है कि बारिशों ने डेरे डाल लिए हैं। तो ये देखें, वो जो ग्रीन मैश लगा हुआ है सामने, काम वहीं पे ठप हो गया। इस तरफ देखें, इस तरफ वो मरी है ना, ये इस तरफ, तो इस तरफ भी काफ़ी सारे बादल छाए हुए हैं और इस टाइम एक्सपेक्टेड है कि, बल्कि श्योर है कि बर्फ़ हो रही है उस टाइम, स्नोफॉल। रूफ टॉप पे लोग इंजॉयमेंट कर रहे हैं वेदर को। अभी भी हल्की हल्की बारिश हो रही है मेरे ऊपर और मैं इस मौसम को एंजॉय कर रहा हूँ। काफ़ी अच्छा मौसम है भाई। वो ऊपर देखें, वो ब्लैक काउज नज़र आ रहा होगा, वो वाला, ये भी अपनी जगह चेंज कर रहे हैं, अपना घर ढूंढ रहे हैं मेरे ख्याल में, या फिर डिस्टर्ब हुए हैं किसी तरह से, या खुश हुए हैं। कुछ तो सीन आप अल्लाह ही जानता है इनके अंदर का दिल का राज। सामने वाले घर में कल बेबी की बर्थडे थी, बलून अभी तक वो लगे हुए हैं, अगर नज़र आ रहे हैं आपको। और करते हैं जी इस तरफ लॉन में, देखते हैं लॉन भी चमक रहा है आज। ग्रास जो है काफ़ी सारी ग्रीनरी सी नज़र आ रही है इसमें। टफ टाइल देखें जी, ये सामने टफ टाइल और प्लांट्स को कवर किया हुआ है हमने। वाट व्यू, वो सामने देखें नीचे वो वाला, बहुत टफ टाइल बहुत अच्छी आज नज़र आ रही है। तो सामने जो वर्किंग स्टार्ट थी वो अभी हो रही है, वो देखें उस साइड पे बेसमेंट का काम ऑन प्रोसेस है और बाकी बाउंड्री वॉल तो इसकी पहले से लगी हुई थी। बारिश फिर से स्टार्ट हो गई है जी। अभी अगर आपको नज़र आ रही है तो ये ड्रॉप्स बारिश के गिर रहे हैं, ये वाले चेक करें। ये इस साइड पे चेक करें, बारिश भी हो रही है। बस दिल कर रहा है कि बारिश में थोड़ी सी देर घूमें और बारिश को एंजॉय करें। हल्की हल्की बूंदें जो है सर के ऊपर लग रही हैं, तो ये सीन है। इस तरफ जो कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा था 10 कनाल पे, वो भी अभी रुका हुआ है क्योंकि एक्सटीरियर वर्क हो रहा था, तो वो फिर अभी काम बारिशें ख़त्म होंगी तो उसके बाद होगा।
तो बस दिल कर रहा है बस बादलों को देखूं। और ये बारिश के ड्राफ्ट देखें, ये हो रहे हैं बस। तो हैप्पी रेनी डे, जिसकी तरफ भी बारिश हो रही है वो एंजॉय करें दिसंबर की बारिश। और सर्दियों की हमारी तरफ तो पहली बारिश है, आपका नहीं पता, काफ़ी तेज़ हो गई है बारिश, तो हम इसको थोड़ा एंजॉय भी करेंगे, फिर हम क्लोज़ करेंगे। CNC वर्क चेक करें, ये वाला पॉइंट इसलिए दे रहे हैं कि हमारी ये वीडियो ज़्यादा कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड ही है। तो वो सामने देखें कैपिटल दुबई, वो सामने प्लाजा जो बने हुए हैं माशाल्लाह गुड लुकिंग प्लाजा हैं। और उस तरफ भी वर्किंग हो रही है, लेकिन मेरे कैमरे में अगर आपको नज़र आ रहा है तो वहाँ पे भी एक मशीन लगी हुई है।